हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि ओम। आप सभी को नमस्कार और दादाजी को भी नमस्कार। मेरा आज मेरा एक सवाल है दादाजी से कि वैसे तो क्या बोलते हैं, वो अपने करियर का जो अध्यात्म है वो बचपन से भी स्टार्ट कर सकते थे। और मैं उनसे ये जानना चाहती हूँ कि अगर कोई इंसान है, अब एज हो चुकी है, उसकी बढ़ चुकी है या 60-70, इस तरह से अगर वो अध्यात्म में आना चाहता है तो क्या वो भी अध्यात्म में आ सकता है, और उसे क्या क्या करना पड़ेगा, क्या क्या आदतों में बदलाव लाना पड़ेगा। तो आज का मेरा दादाजी से यही सवाल है कि वो कैसे अपनी अध्यात्म की जो ये यात्रा है वो शुरू कर ये सकता बात सही है एक, परंतु हमारे जो ऋषियों ने और महात्माओं ने जो परंपरा बनाई है ना, वो कहीं ना कहीं बहुत सोच समझ के बनाई है। ये स्टेप है, ये स्टेप हैं कि वानप्रस्थ जो आश्रम है उसी को लेकर ये स्टेप रखे गए। अब कुछ तो कह देते हैं, हरियाणा में ज़्यादा इसकी कहावत है, यूपी प्रदेश में जो कि सो चूहे खा के बिल्ली हज को चली चली तो क्योंकि उसको एक्सपीरियंस है खाने का, खा लिए, उसके पेट भरा है, उसके सिस्टम में आ चुका है, उसको अब भूख नहीं होगी। हाँ, अगर ब्रह्मचारी है 16 साल की 18 साल की अवस्था का और 24 तक जाता है तो उसका जो जीवन है ना, वो इस लेवल पर है जैसे तलवार की धार पर। और हमारा जो इस उम्र में जैसे अध्यात्म की उम्र में निकलते हैं, वानप्रस्थ आश्रम 54 साल की उम्र से हो जाता है, 50 साल मान के चलो, 50 साल की अवस्था में वानप्रस्थ आश्रम में निकलता है तो उसको वो उसकी पांचों ज्ञान इंद्रियां एक्सपीरियंस हो चुके हैं, जीवन का एक वो आनंद ले चुके हैं, उस चीज़ को एक्सपीरियंस हो चुका है, उसको पता चल चुका है इसमें आनंद नहीं है, देखने में आनंद नहीं है, सुनने में आनंद नहीं है, खाने में आनंद नहीं है, आनंद तो मेरे अंदर ही है। और जिसको ये आभास होगा वही वानप्रस्थ में जाएगा। अन्यथा तो मैंने देखा है कि गृहस्थ में रहकर भूमों से जूते खाते हैं और विकट समस्याएं हैं और उनकी नज़रें भी ठीक नहीं होती, किचन में भी उनका बहुत ज़्यादा योगदान रहता है और उसकी वजह से उनको डांट भी पड़ती रहती है और भी उनकी वासना तृप्त नहीं होती, जबकि इंद्रियां तृप्त हो गई हैं। परंतु वानप्रस्थ में जो उतरता है एक्चुअल में, वो अंदर से उसकी आवाज़ उठती है, वही वानप्रस्थ में उठ सकता है। तो बिल्ली को जो हज को जाएगी ना, वो हज पे जाने वाली जो बिल्ली है वो असल में उसकी इच्छा अंदर से जागृत होती है, साधारण नहीं। ये नहीं कि हज पे वहाँ पे चूहे बहुत ज़्यादा मिलेंगे इसलिए नहीं वो हज पे जा रही है, पर उसकी इच्छा जो अगर जागृत हुई है हज पे जाने की, तो वो इसलिए जागृत हुई है कि अंदर से आवाज़ आने लगी तृप्ति की, कि इसमें भी कुछ नहीं है। जैसे सन्यासी भी अगर सन्यास लेता है तो वो सुखों में, जैसे महात्मा बुद्ध हुए, वो जितने भी बड़े सन्यासी मान के चलो, स्वामी विवेकानंद हुए और क्या नाम महावीर हुए, वो राजाओं के भोग जो थे वो भोग चुके थे और वो भोगने के कारण वो सन्यास में इसलिए उतरे कि उसमें तृप्ति नहीं मिली। कुछ तो दुख पाकर सन्यास में उतरते हैं कि उनको वो सुख नहीं मिल पा रहा है, परंतु जो सुख पाकर अध्यात्म में उतरता है तो असली अध्यात्म तो वही है। और महात्मा लोग जो भी साधना करते हैं तो ये मत सोचना कि वो सुख नहीं ले रहा है, इंद्रियों का सुख, वो उस विंडो से, जैसे नेत्र है, नेत्र बाहर देखता है तो वो ध्यान में देखता है। जो सामाजिक प्राणी है, जो समाज में रहता है, गृहस्थ भोगता है, वो प्रत्यक्ष रूप में देखता है। परंतु जो महात्मा हैं, जो बाबा हैं, चाहे वो ऋषि हैं, उन्होंने भी जितना भी दर्शन किया है, दर्शन शास्त्र जो लिखा है वो उसी के ऊपर डिपेंड करता है कि वो देखता है। धारणा, ध्यान, समाधि, यानी कि धारणा किया कि मैं एक्चुअल में ये हूँ, और फिर ध्यान किया, फिर मैं ये हो गया,
और फिर समाधि में उतर गया। तो ये सिस्टम एक्चुअल में वहाँ पर भी है, परंतु वहाँ सिर्फ अध्यात्म को लेकर वो योग क्रियाएं करता है, और ग्रस्त व्यक्ति जो है इन पांचों ज्ञान इंद्रियों के द्वारा उन अनुभवों को महसूस करता है, अंदर उतर जाता है, फिर पाता है कि ये सुख नहीं है। और इसी तरीके से ऋषि भी अध्यात्म के द्वारा ध्यान में देखता है कि इसमें सुख नहीं है, सुख कहीं और ही है। तो ये सही है वानप्रस्थ आश्रम, क्योंकि यह तृप्ति का आभास नहीं कराता कि तृप्ति हो गई। इंद्रियों की कभी तृप्ति नहीं होती, परंतु इंद्रियों से ये ज्ञान हो सकता है कि इनमें किसी की तृप्ति नहीं है, इसमें सुख नहीं है, सुख तो कहीं और ही है। सुख कहाँ है फिर, कैसा है, किस तरीके से है, ये जो चेतनता जागृत होती है, फिर इस अध्यात्म में उतरा जा सकता है। तो बिल्ली जो हज को जब चली है ना, वो ही ऊर्जा रूपांतरण होना शुरू हो जाती है। और वो ऊर्जा अगर जीवन काल रहते हुए, अर्थात जब जीवन शुरू होता है 22 साल की 23 साल की उम्र में, ग्रस्त लाइन में जाने का प्रयास करता है साधना, और उसी समय से अगर वो कर दिया जाए तो बहुत बढ़िया तरीके से उस ऊर्जा को रूपांतरण भी कर सकता है ग्रस्त भोगते हुए। ये नहीं कि ग्रस्त उसने, जैसे स्वामी या रामकृष्ण परमहंस ने भी कहा है, भगवान कृष्ण ने भी कहा, मामेकम, मेजे एक को जान, यानी कि मैं जो एक हूँ इसको जान, और फिर तू युद्ध कर, फिर तू भोगता नहीं है। मैं जो तेरे बैठा हूँ बुद्धि को चलाने वाला, क्रियाओं को करने वाला, ज्ञान इंद्रियों को ज्ञान देने वाला, तुझे जागृत रखने वाला चेतन आत्मा, मुझे पहचान, फिर तू लिप्त नहीं होगा, अर्थात कमल की तरह निर्लिप्त हो जाएगा। तो ये जो अवस्था है, हमारे हिंदू संस्कृति या किसी भी संस्कृति में चले जाओ, वहाँ पर हमारी पद्धति थी, जो जनेऊ पहनाते थे ब्राह्मण कुल में या और किसी भी कुल में, तो जनेऊ की जो पद्धति थी उसी समय सिखा दिया जाता था, फाउंडेशन रख दी जाती थी, फिर कोई भी शिक्षा देते रहे, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता था। परंतु वो फाउंडेशन हमारी ख़त्म हो गई है, और बेटर ये है कि उस फाउंडेशन को दोबारा से हम कायम करें। आगे आने वाले भविष्य में कोशिश मेरी यह होगी कि आपको वो प्रॉपर चैनल वाइज, सिस्टम वाइज बताया जाए। महामंडलेश्वर जी का भी यही प्रयास है कि मुझे लेकर कुछ ऐसे प्रयास किए जाएं जिससे कि आगे आने वाले भविष्य में इस सिस्टम को कायम किया जाए। तो बिल्ली जो हज को चली है ना, उसकी जो संकल्प उठाए कि मैं हज को जाऊं, वहाँ चूहे के लिए नहीं जा रही। एक्चुअल में अध्यात्म में वो तृप्ति होगी, उस सुख में, उस आनंद में, जो वो आनंद ग्रस्त में भोग रही थी, उसको अब उसमें आनंद नहीं रहा, उन चूहों में आनंद नहीं रहा। तो बिल्ली हज को जाना ठीक है, कहीं मेरे हिसाब से तो सही है। और मैं तो यही समझता हूँ कि बिटिया, सो चूहे खा के बिल्ली हज को चली, तो ये कहीं किसी हद तक ये सही भी है, क्योंकि वह आनंद प्राप्त कर चुकी है। और बेहतर तो यही होगा जो हमारे कुलों में जो हमारी सिस्टम था उसको हम दोबारा से कायम कर सकें, दोबारा से ला सकें। और आपने तो बहुत उच्च कुल में जन्म लिया है, ब्राह्मणी गर्भ से जन्म लिया है, तो आपका तो नैतिक अधिकार बन जाता है, क्योंकि आपकी जो ऊर्जा है प्रॉपर उस चैनल से चली आ रही है। जो मैं तो समझता हूँ कि आपको अभी इस उम्र से ही उतरना चाहिए, जिससे कि आनंद की अनुभूति होती रहे। मुझे लगता है कि आपको क्वेश्चन का आंसर मिल चुका होगा बिटिया। हाँ जी, धन्यवाद दादाजी आपका, हम सभी को इतने विस्तार में बताने के लिए कि अध्यात्म से हम कभी भी जुड़ सकते हैं, उसकी कोई आयु और ये ऐसा कुछ नहीं है। आप जब जागो तभी सवेरा वाली बात है। तो धन्यवाद। और आप सभी को, आपको इस सवाल का भी जवाब मिल चुका होगा, और आपके कोई भी क्वेश्चंस और क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट करें, हम आपको रिप्लाई करेंगे। और आज के लिए हमारी तरफ से प्रणाम। हरिओम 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 हरिओम। नमस्कार। और आज का सवाल का जवाब तो हमें मिल चुका है, और आगे हमारे ऐसे ही बहुत से क्वेश्चन रहेंगे दादाजी के साथ, जिससे हम अध्यात्म का जो ये ज्ञान है और विस्तार से बढ़ा सकें। और ऐसे ही हमसे जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसे फॉलो करें एंड शेयर करें।
लाइक ऑल्सो करें, शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में हम ये अध्यात्म का ज्ञान फैला सकें और अपने समाज में एक सकारात्मक परिवर्तन और सकारात्मक सोच का निर्माण कर सकें। हरिओम।